क्या आप जानते हैं कि आपकी बाइक को बिना मैकेनिक के कैसे ठीक किया जा सकता है? कुछ ही मिनटों में आप खुद इसे आसानी से कर सकते हैं। पहले चेन की जांच करें। यदि चेन ढीली हो तो इसे एडजस्ट करें। चेन को ग्रीस करें ताकि यह स्मार्ट चले। अपनी बाइक के ब्रेक्स को परखें। ब्रेक सही से काम नहीं कर रहे तो टाइट करें। टायर के प्रेशर की भी जांच करें। प्रेशर कम हो तो हवा भरें। टायर खराब हो तो उसे बदल दें। इसके अलावा अपनी बाइक के गियर को लुब्रिकेट करें। गियर्स जाम हो सकते हैं अगर ठीक से लुब्रिकेट नहीं रहे। फिर थोड़ी देर बाइक चलाकर टेस्ट करें। सब ठीक हो जाए तो आपकी बाइक तैयार है। देखा कितनी आसानी से आपकी बाइक रिपेयर हो गई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब